गौरी आ गया मेरी चेकिंग करने के लिए। गौरी मम्मा की चेकिंग करता है। मम्मा कहाँ कहाँ घूमी घूमी करके आई है, इनको सब पता है मैं कहाँ घूमी करके आई हूँ। मम्मा सब्जी लेने गई थी। सब्जी लेने जाते हैं तो थैला लेके जाते हैं बेटा। हाँ गर्मी लग रही है। गर्मी गर्मी कहने से गर्मी कम नहीं हो जाएगी गौरी। ठीक है, थोड़ा बर्दाश्त भी करना चाहिए। ठीक है, बर्दाश्त करो। आप जितना ज़्यादा बर्दाश्त करोगे आप उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनोगे। स्ट्रॉन्ग बनना है तो आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा। ठीक है। हाँ, पानी पी रहा है मेरा बेटा। पी ले पी ले। हाँ, कैसा लगा पानी पी के? अच्छा लग रहा है ना? मम्मा भी घर जाके पानी पिएगी। ठीक है, डरना नहीं है। डरते नहीं है, मैं तेरे साथ हूँ, डरना क्यों है? मम्मा साथ में है। वो हमारी छोटी सी गुड़िया किटू कहाँ है? किटू प्यारी सी सुंदर सी। मैं सुंदर हूँ, किटू बार बार यही बोलती है, मैं सुंदर हूँ, मैं सुंदर हूँ। किटू सुंदर है कि गोरी सुंदर है? कौन है सुंदर? किट्टू सुंदर है कि गोरी है सुंदर? ये बताओ, सुंदर कौन है?